जब भी अल्लाह किसी भी इंसान को पावरफुल बनाने के बारे में सोचता है तो सबसे पहले उसे अंदर से तोड़ता है, टुकड़ों में उसको तोड़कर इस दुनिया की रियलिटी दिखाता है। उसके आसपास के करीबी लोगों का चेहरा भी उसे दिखाता है। उसके सामने तमाम तरह हासदीन और मुनाफिकीन को बेनकाब करता है, क्योंकि उस जात का उस पर करम हो चुका है और वो उसे कोई खास मकाम देने वाला है। तो वो हर एक गद्दार इंसान को निकाल कर उसकी जिंदगी से बाहर निकाल फेंकता है। तो बेसिकली ये पेन और ये इम्तिहान आपके ऊपर एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, क्योंकि अल्लाह आपको उन लोगों से बचाने की कोशिश कर रहा है। वो नहीं चाहता कि आपका और ज्यादा नुकसान हो, वो लोग आपको और ज्यादा हर्ट करें। तो इसको एज ए ब्लेसिंग के तौर पर काउंट करें, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से एक प्रोसीजर है आपको ज्यादा बड़ा, स्ट्रॉन्ग और अजीम इंसान बनाने के लिए, क्योंकि वो आपको उस चीज के लिए काबिल बना रहा है जो चीज वो आपको देना चाहता है। और इस दुनिया में रहकर जब बंदा इस दुनिया को देख ले तो वो पूरी तरह से अपने रब का ही हो